आज हम बनाने वाले हैं भरवा बैगन। उसके लिए हमें चाहिए छोटे साइज के बैगन, लहसुन, प्याज, छोटा अदरक, नमक, धनिया, पिसी मिर्च, हल्दी और जीरा। सबसे पहले हम बैगन को पीछे की साइड से कट कर लेंगे। इस तरह से हम सारे बैगन को इस तरह से कट करके रख लेंगे। ये देखिए, हमने सारे बैगन को पीछे की साइड से कट कर लिया है, ये इस टाइप से। ये अब इसके बाद हम इन सबको तेल में तल लेंगे। एक कढ़ाई ली है जिसमें हमने तेल डाल दिया है, और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम सारे बैगन को इसमें स्लो आंच पर फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, हमारा तेल हल्का सा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम धीरे धीरे सारे बैगन डालना शुरू करेंगे। हमारे बैंगन अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इनको कढ़ाई में से निकाल लेंगे। बैंगन तलकर रेडी है, इसलिए अब हम मसाले के लिए प्याज और लहसुन को पीस कर तैयार कर लेंगे। अब हम इन दोनों को ग्राइंडर मिक्सर में पीस लेंगे, और हम इसमें अदरक का छोटा ये टुकड़ा भी डाल देंगे और लिक्विड इसका तैयार कर लेंगे। लहसुन और अदरक का पेस्ट बनकर रेडी हो चुका है। अब हम इसमें जीरे से तड़का लगाएंगे। इसके बाद जो हमने अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट बनाया है वो हम इसमें डालेंगे। इस पेस्ट को हम हल्का ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे, क्योंकि अगर हमने इसको कम फ्राई किया तो इसमें से स्मेल आएगी और टेस्ट भी अच्छा नहीं लगेगा। अब ये पेस्ट अच्छी से रेडी हो चुका है। देखिए, इसने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इसमें मिर्च मसाला डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम पिसा हुआ लाल मिर्च डालेंगे, धनिया, हल्दी, और इसमें हम गरम मसाला भी डाल सकते हैं। जिसको गरम मसाला पसंद हो वो टेस्ट के अनुसार गरम मसाला डाले। मुझे बिना गरम मसाले के ही बैंगन पसंद है, इसलिए मैं इसमें नहीं डालूंगी। इसमें हम पानी डाल लेंगे और इसको मिक्सअप करके तैयार किए हुए लिक्विड में हम डाल देंगे। ये अच्छे से मसाले के साथ में फ्राई हो जाए, इसके लिए हमने इसमें 1 कटोरी पानी ऐड कर दिया है। मसाला पककर रेडी हो चुका है। अब हम इसमें जो फ्राई किए हुए बैंगन हमने पहले निकाले थे वो इसमें हम डालेंगे। बैंगन हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद कम से कम हम इसको 10 मिनट तक लो फ्लेम पर रख कर रखेंगे, और 10 मिनट बाद इसको उतार देंगे गैस से। बैंगन की सब्ज़ी रेडी हो चुकी है, इसलिए हम गैस को कर देंगे बंद, और इसको एक बाउल में निकाल लिया है। ऊपर से हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे, और गर्मा गर्म रोटियों के साथ सर्व करेंगे। ऐसी ही और टेस्टी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, जिससे आगे आपको नेक्स्ट वीडियो मिल सके। धन्यवाद।